अमेरिकन हेलो, हमको भी आवाज आ रही है। हाँ हाँ
ਲੋ ਜਾਣੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਚਾਰ ਪੰਜ ਕਟਵਾਏ ਸਾਡੇ ਪੰਜ ਕਟਾਏ ਓਏ।
Good evening and a very warm welcome to each one of you present. Hello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. First of all, wa alaikum assalam. IEEE is Institute of Electrical and Electronics Engineers, world's largest professional organization committed to the advancement of technological innovation and excellence to benefit all of community. This association has developed thousands of standards to provide a basis for regulation and remove barriers for development. It is designed to serve professionals involved in all aspects of electrical and computing fields and related areas of science and technology that underlie modern civilization. Interesting fact is that IEEE has a community of 420,000 members from all professions, including students, doctors, engineers, and professionals, and 5 million IEEE explored content. Okay, so here are communities. IEEE has more than 40 societies to engage people on their own. Some of the societies are mentioned here: IEEE Aerospace and Electronic Systems Society, IEEE Antennas and Propagation Society, IEEE Broadcast Technology Society, IEEE Circuits and Systems Society, IEEE Communications Society, IEEE Components, Packaging and Manufacturing Technology Society, IEEE Computational Intelligence Society, etc. Okay, so here is our program. IEEE Potential Development Webinar Series. It's time to start a new life. The main purpose of this webinar series is to engage maximum people with this fruitful and healthy this pandemic situation. There are interesting topics with great speakers, and we will spend some good time together. So here is the timeline series. We have total 8 webinars, and the top themes are mental well-being, research methodology, personal development, sustainable development, and coherent national research agenda in Pakistan. Find your inner skills and start making money. Study of COVID-19 from the perspective of control systems. If you don't find it, then create it. Time management. Okay, so today's speaker is Maryam Rashid, and she will talk about mental well-being. Well, she is currently pursuing her MPhil degree in English literature from Forman Christian College, did her master's from Punjab University. She is teaching as a visiting lecturer at Government Degree College for Women, Watertown, and at Aspire University as well. Also working with an NGO as a counselor and content writer. Being a good listener, she gave counseling sessions to let people know how important their mental health is and help them in managing their mental state, stress,
anxiety and phobias. Okay, one important thing, we have an activity for you during webinar. What you need to do is you just need to follow these instructions. Take a screenshot of the webinar or take a selfie with webinar. Share your experience on your Facebook or Instagram and mention us at these Facebook and Instagram IDs. An additional certificate and special shout out on our Insta accounts. Hand over to Mariam Rashid. Assalamu alaikum. Yes. Okay. So, beginning with my presentation, thank you so much. First of all, I would like to thank you for inviting me and giving me this opportunity, as I always wanted to be a speaker. Not only a speaker, but a person who could cure minds through words. So I'm here for that, and thank you so much. Secondly, I will try to use both mode of language, English and Urdu, so maximum audience could understand, because we want you to learn and understand it instead of just listening. क्योंकि मेरा मकसद सिर्फ सबको बताना नहीं है, मैं चाहती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको समझें. So instead of listening, मैं यहाँ पर इसको साथ साथ explain करूँगी. And lastly, ज़्यादा technicalities मैंने इसमें use नहीं की, technical words मैं इसको बिल्कुल simple रखूँगी और clear रखूँगी. So beginning with my slide number one, our today topic of discussion is how to maintain mental well-being. Specifically in this pandemic, because there are so many things that are affecting our mental health, having different terms and conditions. So it's a vast field and will take whole day if I start discussing all the terms and conditions. So I have specified my topic to this pandemic situation, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि stress, anxiety की वजह बनती हैं, और mostly इसलिए पैंडमिक पे फोकस करके बात करूँगी, क्योंकि बहुत सारी इसके अलावा भी चीज़ें हैं जो कि स्ट्रेस को डील करती हैं, तो वो एक्सप्लेन करते हैं बहुत टाइम लगेगा. सो वट इज़ मेंटल वेलबींग, मुझसे बहुत सारे लोगों ने पूछा कि मेंटल वेलबींग क्या होता है. तो मैं ये बता देती हूँ कि मेंटल वेलबींग होता है ज़हनी तंदुरुस्ती. वेल, मेंटल वेलबींग एक्चुअली डिस्क्राइब्स योर मेंटल स्टेट, हाउ यू आर फीलिंग एंड हाउ वेल यू कैन कोप विद डे टू डे लाइफ. A state of well-being is in which every individual realizes his or her own potential and can cope with the normal stresses of life, can work productively and fruitfully, and is able to make a contribution to her or his community. Mental well-being ka matlab sirf zehni tandurusti hi hai. Iske ilawa agar aap kahenge, zahir si baat hai, agar aap zehni tandurust honge tabhi aap apne routine work properly kar sakenge, apne ird gird ke mahol ko push sakenge, aur apne surroundings mein aap logon ko khush rakh sakenge. तो जैसा कि स्माइल इज कंटेजियस ये कहा जाता है, और आफ्टर दिस सेशन वी विल ट्राई द स्माइल एक्सरसाइज. वी कैन, व्हाट वी कैन डू इज वी हैव टू मेक आवर सराउंडिंग हैप्पियर. सो ऑल वी हैव टू डू इज दैट जस्ट गिव अ स्माइल टू एनी पर्सन सिटिंग नेक्स्ट टू यू, और एनी पर्सन यू वॉन्ट टू मेक स्माइल, जस्ट लुक एट हिम और हर, उनकी तरफ देखें विद अ स्माइल ऑन योर फेस, इट विल ऑटोमेटिकली जनरेट स्माइल ऑन देयर फेसेस. और इस तरह कि किसी वायरस की तरह पर्सन टू पर्सन ट्रांसफर होती रहती है. सो स्टार्ट ट्रांसफरिंग स्माइल एंड स्टॉप ट्रांसमिटिंग वायरस एंड स्ट्रेस. ओके, नाउ स्लाइड नंबर टू. ओके, सो व्हाट इज मेंटल वेलबींग, जैसे कि अभी मैंने इसको डिफाइन कर दिया है कि व्हाट मेंटल हेल्थ इज, बट there are so many factors which cause harm to our mental health, aur unme sabse zyada highlighted factors jo hain wo personal, professional and psychological factors hain. So when it comes to personal, it includes our relationship, biological factors, life experiences like trauma, abuse or abusive relationships, broken relationships. And when it comes to personal, it includes your workplace concerns, competitions and fears of failure. And a professional includes like competition, fear of failure and your other concerns. Personal mein hamare sare relationships aa jate hain, hamari commitments aa jati hain, professional mein hamare workplace concerns aa jate hain,
और साइकोलॉजिकल फैक्टर्स इसके अंदर जो होते हैं उसके अंदर बायोलॉजिकल, पर्सनल और एनवायरमेंटल फैक्टर्स भी आ जाते हैं, लाइक इट कवर मोस्ट ऑफ द स्ट्रेस कॉजिंग रीजंस। डिप्रेशन या स्ट्रेस ये बायोलॉजिकली होना बहुत रेयर होता है, बहुत 1% लोग ऐसे पाए जाते हैं जो कि हिस्ट्री लेने के बाद हमें पता चल दे आर सफरिंग फ्रॉम बायोलॉजिकली और इनहेरिटेड डिप्रेशन। बट ज़्यादातर जो केसेस होते हैं वो इन्वायरमेंटल होते हैं, मतलब उनको जो फैक्टर्स जो ज़्यादा उनमें डोमिनेट होते हैं वो इन्वायरमेंटल होते हैं या साइकोलॉजिकल होते हैं। एंड दिस इन्वायरमेंटल फैक्टर इंक्लूड्स ऑल द स्ट्रेसफुल इवेंट्स ऑफ योर लाइफ, लाइक एनी हिस्ट्री ऑफ अब्यूज और ट्रामा और कल्चरल और सोसाइटल प्रेशर्स, लाइक शादी इस उम्र में नहीं करनी, और आपके जॉब के कुछ मसले, आपके करियर के मसले, इट इंक्लूड्स ऑल दीज थिंग्स, सोसाइटल प्रेशर में ये सब आ जाता है। लाइक बींग प्रोफेशनल, मेरे अपने बहुत सारे कंसर्न्स रहे हैं, जैसे कि मुझे सिखाया गया था कि यू आर नाउ स्टेपिंग इन टू योर प्रोफेशनल लाइफ, ऑल यू हैव टू डू इज कि तुम्हें ऊंचा नहीं हंसना, यू आर नॉट सपोज टू लाफ आउट लाउडर एंड यू हैव टू स्पीक लेस, आपको कम बात करनी है, एटीट्यूड शो करना है, शो देम योर क्लास, योर स्टैंडर्ड एक्सेट्रा। बट आई डिडंट इवन बॉदर देम, मैं किसी की बात नहीं सुनी, ऑल आई डिड एंड आई डू वट आई वॉन्ट टू एंड बिहेव द वे आई एम, बिकॉज येस बाय मेंटेनिंग द डेकोरम ऑफ माई पर्सनल एंड प्रोफेशनल लाइफ। क्योंकि कुछ आपकी लाइफ में ऐसे नॉर्म्स होते हैं जिनको आप ब्रेक नहीं कर सकते, आपके ऊपर डेफिनेटली सोसाइटी का प्रेशर होता है जिसको आप निगेट नहीं कर सकते, तो उन सारी चीज़ों को मेंटेन करते हुए, उनको बैलेंस करते हुए आपको आगे बढ़ना है, ना कि रुक जाना है। सो दीज आर द कंसर्न्स दैट डील विद पर्सनल एंड प्राइवेट फैक्टर। बट द बेस्ट थिंग अबाउट इज दैट एवरी पर्सन हैव डिफरेंट रीजन and intensity of stress which allow us to help and cope up with the stress, anxiety and fear, like hamari har ek ki zindagi mein jo intensity hai stress ki wo different hoti hai, koi kisi bhi baat se kisi baat se stress face kar raha hai to koi kisi aur baat se stress face kar raha hai, aur ye cheez hame help karti hai ki hum dusre ko stress se deal karne mein madad kare, usko cope up karne mein madad kare, lekin jo ye pandemic situation hai ye common hai, isse hum sab suffer kar rahe hain। To agar main isko example deke clear karun, just to make my point more clear, that if playing hockey is bothering me or stress for me, but being a part of that team I have to play is causing stress to me, but definitely it would be a source of pleasure for hockey lovers, kyunki mujhe hockey pasand hai to usko khelna bada stress cause karega, lekin jo hockey lovers hain unke liye to ye bahut pleasurable thing hai। So we all have different reasons and different intensity of stress, but this pandemic situation is worldwide and everyone is suffering from it mentally, either they express it or not, because normally we all are facing different problems, but this pandemic stress is common in all of us, so we have less source of motivation to give ourselves mental peace. If we can call our friends, anyone, like when you call your any friend, your conversation even began with the coronavirus and end up with the same note, ke pata nahi kya hoga, we all will die, पता नहीं कोई जिंदा बचेगा कि नहीं, एंड यू डिस्कस अबाउट द मोस्ट अफेक्टेड केसेस एंड ऑल, राइट। कमिंग टू माय स्लाइड नंबर 3, सो वी आर डिस्कसिंग अबाउट पैंडेमिक स्पेसिफिकली, राइट। अब लोग ये पूछते हैं कि पैंडेमिक क्या है, क्योंकि बहुत सारे यंगस्टर्स हैं उन्होंने ये टर्म नहीं सुनी है, तो उनको इस टर्म के बारे में नहीं पता, तो लेट मी एक्सप्लेन इट फर्स्ट। पैंडेमिक इज अ ग्लोबल आउटब्रेक ऑफ अ डिजीज, जिस बीमारी से सारी दुनिया इफेक्ट हो उसे कहते हैं पैंडेमिक। देर आर मेनी एग्जाम्पल इन हिस्ट्री एंड द मोस्ट रिसेंट बींग इज COVID-19 पैंडेमिक फ्रॉम विच वी आर सफरिंग, एंड WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर्ड इट एज अ पैंडेमिक ऑन 12th March 2020। COVID-19 बिगेन एज एन एपिडेमिक इन चाइना बिफोर पैंडेमिक ऑन 12th March, लाइक इट वॉज फर्स्ट ओवर स्प्रेड इन चाइना एंड देन इट बिकम वर्ल्ड वाइड। For example, HIV was considered as an epidemic in the West Africa for decades before becoming a pandemic in the last 20th century. Now, thanks to advances in modern sciences, so her epidemic jo hai wo pandemic nahi hota, aur epidemic ye hota hai ki wo zara endemic specific countries mein hota hai, like ye pura worldwide nahi hota, to ye specific countries mein hota, but pandemic pura worldwide hota hai, isse har city har jagah effect ho rahi hoti hai, right। एक ऐसा ही पैंडेमिक जो था वो 1918 में आया था, विच वॉज नेम्ड एज स्पेनिश फ्लू, उससे बहुत सारे लोग अफेक्ट हुए थे और उसका डेथ रेट भी बहुत ज़्यादा था, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट वो 3 वेव में आया था। द रीज़न वॉज कि एक वेव पूरी तरह भी ख़त्म नहीं हुई थी, एंड द पीपल स्टार्टेड लाइक
गोइंग आउट एंड द हैंगआउट्स. तो वो जब एक वेव पूरी तरह ख़त्म नहीं हुई थी, तो जब सेकेंड वेव में वो पैंडमिक दोबारा से आया था, तो वो बड़ा वर्स था. इसलिए अगर ये लॉकडाउन जो है वो ख़त्म हो भी जाएगा, वी हैव टू स्टे होम टू कीप आर सेल्फ हेल्दी अनटिल और अनलेस सिचुएशन अंडर कंट्रोल ना हो जाए. बिकॉज इस वक्त वी आर नॉट डिपेंडिंग ऑन लॉकडाउन, वी आर डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन विच इज नॉट येट अंडर कंट्रोल. ओके, नेक्स्ट स्लाइड, स्लाइड नंबर 4. राइट, देयर इज अ ग्राफ ऑन स्लाइड नंबर 4. एंड इसके अंदर देखा जा सकता है कि जो स्पेनिश स्पेनिश फ्लू से जो डेथ रेट था वो बहुत ज़्यादा था. और इसके अंदर जो अभी कोरोना वायरस से, इस पैंडमिक से हम लोग जो सफ़र कर रहे हैं, इसके अंदर डेथ रेट अभी जो है वो अंडर कंट्रोल है, बहुत कम है उस सिचुएशन के निस्बत. और जो कन्फर्म्ड केसेज हैं वो भी जो है वो उस पैंडमिक से जो है वो कम ही हैं, क्योंकि हम लोग इस सिचुएशन को बहुत हद तक कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं. लेकिन डेफिनेटली इस सिचुएशन से बहुत सारे लोग खौफज़दा हैं. So it will leave long-term effects on mental health of our nations and generations, because health, education, business sector ko bahut loss hua, and it will take time to raise economy, to normalize the work of these sectors, because people are scared, which is another cause of stress as well. Kindly move to the next slide. Slide number 5, it will be dealing like when we come beginning with these slides, like सिचुएशन इस पैंडमिक, इट्स अ वर्ल्ड वाइड सिचुएशन और ये पूरी कंट्री में है. तो पहले यूँ होता था कि जब आप इस सिचुएशन को फेस कर रहे होते थे, तो आप जो है उस सिचुएशन को, मतलब अगर आपकी कंट्री में कोई भी ऐसा इवेंट हो जाता है, कोई भी वर्स सिचुएशन हो जाती है, तो आप उससे बचने के लिए आप फ्लाइट रिस्पॉन्स को जो है वो ऑप्ट करते थे. अपने कंट्री को छोड़कर आप दूसरे कंट्री ट्रैवल कर जाते थे. लेकिन जो ये पैंडमिक है, अब आप किसी दूसरे कंट्री नहीं जा सकते, आपको अपने ही कंट्री में रहकर काम करना है. राइट, के लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने घर रहना होगा. तो फाइट आपको इससे करनी है, वो आपको घर रह के करनी है. आप इससे मेंटली भी फाइट कर रहे हैं और फिजिकली भी फाइट कर रहे हैं, यानी कि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके आप इससे फाइट करें. लेकिन मेंटली, क्योंकि आप घर पे हैं, तो आप जो है वो इस स्ट्रेस को फेस कर रहे हैं. लेकिन ये बात याद रहे कि जो स्ट्रेस है, स्ट्रेस इज अ रिस्पॉन्स टू अ थ्रेट इन अ सिचुएशन, वेयर एज एंग्जाइटी इज अ रिएक्शन टू डेथ टू दैट स्ट्रेस. क्योंकि जब आपको स्ट्रेस होता है, तो उसके रिएक्शन में आपको एंग्जाइटी होती है, यानी कि जब आप दबाव में होते हैं किसी किस्म के, तो आपको जो है वो स्ट्रेस, यानी कि आपको एंग्जाइटी होने लग जाती है, यानी कि आप बेचैन होना शुरू हो जाते हैं. बट देन व्हेन वी कम टू द पैनिक,
if the symptoms of stress and anxiety are experienced acutely, it is referred as panic attack, which can cause death. लाइक अगर आप जो हैं वो सिम्टम्स फेस कर रहे हैं पैनिक पैनिक मतलब आप पैनिक तब होते हैं जब आप स्ट्रेस के और एंजाइटी के सिम्टम्स जब आपके बहुत ज़्यादा स्वेयर होने लग जाते हैं तो आपके कंट्रोल में नहीं रहते, ठीक है, तो उसके बाद तब क्या होता है आपको पैनिक अटैक्स आना शुरू होते हैं, ठीक है, और ये जो होते हैं बहुत ज़्यादा स्वेयर होते हैं विच कैन कॉज डेथ. दैट्स हाउ पीपल आर पैनिकिंग इन दिस पैंडमिक एंड इट इज़ कॉजिंग मोर डेथ्स. So it is necessary to identify ताकि आप जान सकें कि either you are suffering from sustainable condition, यानी कि आप stress की condition से गुजर रहे हैं या बहुत acute और severe condition से गुजर रहे हैं जिसको आप control नहीं कर सकते, जो कि बाद में आपको आपकी मौत की वजह भी बन सकती है, जो कि death भी cause कर सकती है, right? So coming back to my slide number 6, moving forward to my slide number 6, there are two types of stress. अभी हम लोगों ने एंजाइटी और स्ट्रेस को डिस्कस किया, लेकिन अब आगे स्ट्रेस की दो टाइप्स हैं, ठीक है. देयर आर टू टाइप्स ऑफ स्ट्रेस. द फर्स्ट वन इज द यूस्ट्रेस एंड द सेकंड वन इज द डिस्ट्रेस. अब इन दोनों को आइडेंटिफाई करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है. यूस्ट्रेस जो होता है वो आपको पॉजिटिव रखता है, यानी इनके इसको कंसीडर किया जाता है एज अ पॉजिटिव स्ट्रेस. ये आपको मोटिवेट करता है, आप अपनी एनर्जी मतलब आप बहुत ज़्यादा फोकस्ड होते हैं, ये आपको आपके गोल सेट करने में हेल्प करता है. इट इम्प्रूव्स योर परफॉर्मेंसेज, इट इंक्रीजेज एक्साइटमेंट. लाइक व्हेन आई वॉज प्रिपेयरिंग फॉर दिस टॉक आई वॉज मोटिवेटेड, आई फोकस्ड, बट आई वॉज इन स्ट्रेस, तो वो मेरा स्ट्रेस आई वॉज नॉट इन डिस्ट्रेस, दैट वॉज अ यू स्ट्रेस, ठीक है, क्योंकि मैं पॉजिटिव थी और मुझे तैयारी करनी थी. ऐसा नहीं था कि मैंने कहा कि मेरी टॉक है तो मैंने तैयारी नहीं करनी, मुझे स्ट्रेस हो रहा है और अब मैं सो जाऊंगी, तो ऐसा कुछ नहीं था. आई वॉज मोटिवेटेड और इससे मतलब इट इंक्रीजेज एक्साइटमेंट, तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड भी थी इसके लिए. तो यू स्ट्रेस जो है वो आपकी मेंटल हेल्थ को डैमेज नहीं करता, वो आपकी मेंटल हेल्थ को अफेक्ट नहीं करता. बट जो दूसरा है डिस्ट्रेस, ये नेगेटिव स्ट्रेस है, ये आपको डीमोटिवेट करता है, आपके अंदर जो है वो एंगजाइटी होती है इसकी वजह से, और जो दूसरे और बहुत सारे फिजिकल कंसर्न्स होते हैं जिसकी डिस्ट्रेस की वजह से जो आप फेस करते हैं, आपको मेंटल और फिजिकल प्रॉब्लम्स होती हैं, ये आपकी परफॉर्मेंस को डिक्रीज कर देता है एंड मेक्स यू फील अनप्लेजेंट. यानी कि आपको कुछ भी चीज़ अच्छी नहीं लग रही होती है, आप कहते हैं बस आपसे कोई बात ना करे, कोई आपसे ना मिले, तो ये सारी चीज़ें जो है वो डिस्ट्रेस की वजह से आपके जो है वो फिजिकली आपको और मेंटली इफेक्ट कर रही होती हैं. सो देयर आर रेयर केसेस लाइक इस क्वारंटीन में अगर कुछ पॉजिटिव स्ट्रेस से डील कर रहे हैं तो लाइक यू स्ट्रेस से डील कर रहे हैं देन इट्स वेल एंड गुड, क्योंकि बहुत 1-2% ऐसे लोग होंगे जो इस क्वारंटीन में दे आर फेसिंग द यू स्ट्रेस बिकॉज वो कुछ प्रोडक्टिव कर रहे हैं, वो कोई ना कोई काम कर रहे हैं, लोग साइट्स बना रहे हैं, व्लॉगिंग कर रहे हैं, पेंटिंग कर रहे हैं, कुछ ना कुछ प्रोडक्टिव कर रहे हैं. बट रेस्ट ऑफ देम आर व्हाट दे आर डूइंग लाइक यूजिंग द फेसबुक एंड इंस्टाग्राम एंड स्क्रॉलिंग एंड पोस्टिंग एक्सेट्रा. तो जो यूस्ट्रेस वाले हैं वो ज़रा इट्स ओके, बट जो डिस्ट्रेस वाले हैं वो इन स्लाइड्स पे और मेरी टॉक पे ज़रा फोकस करें, राइट. देन फॉरवर्डिंग टू माय नेक्स्ट स्लाइड, स्लाइड नंबर 7. अब आपको पता कैसे चलेगा कि आप जो है वो स्ट्रेस फेस कर रहे हैं या पैनिक हो रहे हैं, राइट, क्योंकि इसके कुछ सिम्टम्स हैं जिसको आइडेंटिफाई करना भी बहुत ज़रूरी है कि Either you are suffering from stress, anxiety or panic attack, तो ये symptoms जो दिए गए हैं इनको देख कर पता चलेगा कि आप जो है वो किस चीज़ से जो है वो सफ़र कर रहे हैं. तो जब हम इन symptoms को पढ़ेंगे like stress और anxiety के, जब आपको stress होता है तो definitely आपको anxiety होती है, आप बेचैन होते हैं, आपको गुस्सा आता है, यू फील रेस्टलेसनेस एंड फीलिंग अनमोटिवेटेड अनफोकस्ड, आपको नींद नहीं आती, आप बहुत ज़्यादा सोते हैं, racing thoughts or constant worry, you overanalyze, you start overanalyzing things and problem with your memory or concentration, aap kisi cheez pe focus nahi ho pa rahe hote, aap concentrate nahi kar pa rahe hote. To iske ilawa iske sirf mental effects nahi hote, iske physical effects hote hain, like physical symptoms hote hain, kyunki jab aap stress ko face kar rahe hote hain to definitely aapki body pe bhi uska impact pad raha hota hai, to aapko headache hota hai, aapka stomach upset ho jata hai, डायरिया, नोजिया, पेन, टेंस मसल, चेस्ट पेन, फास्ट हार्ट बीट, इंसोम्निया एंड एक्सेट्रा. आजकल जो है जिस सिचुएशन से भी गुजर रहे हैं तो इसमें क्या है कि लोग घर रह रहकर जो हैं वो हो सकता है कि वो इन सारी चीज़ों को फेस करें, क्योंकि बहुत ऐसे कम हैं जो कि सोशल डिस्टेंसिंग को मेनटेन रख रहे हैं. तो अगर आप ये सारे सिम्टम्स स्ट्रेस में फेस करें, यानी कि जब आप स्ट्रेस में होते हैं तो आपके जो अंदर स्ट्रेस हारमोन्स हैं, जैसे कि मैंने पहले बताया, वो ट्रिगर करते हैं, राइट. तो जब वो ट्रिगर करते हैं तो आपके गले पे भी इसका इफेक्ट पड़ता है,
मैं जब स्ट्रेस में होती हूँ तो मेरा गला ख़राब हो जाता है. तो इसका ये मतलब नहीं, डजंट मीन कि आई एम सफरिंग फ्रॉम कोरोना वायरस, बिकॉज जब शुरू में ये सिचुएशन थी तो आई वाज इन स्ट्रेस टू, तो मुझे ये था कि मेरा गला ख़राब और कफ और ये सारी सिचुएशन मेरे साथ थी. बट नाउ आई एम ओके, क्योंकि मैंने इसको यू स्ट्रेस में अब कन्वर्ट कर दिया अपने स्ट्रेस को. एंड वेन वी कम टू द पैनिक सिम्टम्स ऑफ पैनिक, तो इसके अंदर ये है कि लाइक आपकी हार्ट बीट बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती है, के अलावा जो है आप बहुत ज़्यादा वीक फील करते हैं, आप फेंट फील हो, मतलब आपको लगता है कि आप अभी भी होश हो जाएंगे, आप फेंट और डिजी फील करते हैं, आपके हाथ जो है वो बहुत नमनेस फील करते हैं अपने हाथों में, और आपको सबसे ज़्यादा इसके अंदर जो डोमिनेंट फैक्टर्स इसका सिम्टम है वो ये है कि आपको लगता है आप अभी मर. In racing, difficulty in breathing can make you feel as though you are going to faint or lose your mind or you will die. तो डेथ वाली फीलिंग जो है वो पैनिक से, और पैनिक वाकई डेथ कॉज कर सकता है. स्ट्रेस से आपकी डेथ नहीं हो सकती, बट पैनिक कैन कॉज डेथ, राइट? तो मूविंग फॉरवर्ड टू माई स्लाइड 8 स्लाइड, अब तो बात आ जाती है जो कि हम लोगों ने आज के टॉपिक में करनी थी, लाइक हाउ टू डील विद स्ट्रेस एंड पैनिक अटैक इन पैंडेमिक. अब क्योर्स तो हमें बहुत सारे बताए गए हैं कि आप घर रहें, स्टे होम, वॉश योर हैंड्स, वॉच मूवीज, सीजन, टॉक टू ईच अदर, डू एक्सरसाइजेस. लेकिन सबसे पहले मैं इंस्टेंट क्योर की बात करूंगी. लाइक इफ यू आर सफरिंग फ्रॉम पैनिक अटैक, तो यू सीक फॉर इंस्टेंट क्योर, राइट? तो इंस्टेंट क्योर के लिए फर्स्ट यू हैव टू डू इज कॉल समवन, गो आउट इन फ्रेश एयर, टेक अ डीप ब्रेथ, कीप ट्राइंग टू डाइवर्ट योर माइंड एंड कॉल दैट समवन हु इज वेरी क्लोज टू योर हार्ट एंड हु एक्चुअली लिसन यू एंड कैन हेल्प यू टू काम डाउन एंड ट्राई टू थिंक अबाउट द थिंग्स लाइक दैट चेरिश योर चेरिश मोमेंट ईदर फ्रॉम पास्ट और प्रेजेंट एंड मेक यू जोवियल एंड चेयरफुल दैट मेक यू हैप्पी. सो ट्राई टू डाइवर्ट योर माइंड एंड टेक डीप ब्रेथ. इससे ये सारे जो मैंने अभी बताए ये आपके इंस्टेंट क्योर में, यानी कि अगर आपको पैनिक अटैक हो रहा है तो ये आपके इंस्टेंट क्योर में आ जाएंगे. लेकिन अगर एक दफ़ा आप स्ट्रेस और पैनिक के सिचुएशन से गुजरते हैं, देन आपको ये चीज़ें बार बार फेस करना पड़ती हैं, राइट? तो इसके अंदर ये है कि आपको फिर इसके लिए यू हैव टू सीक फॉर अ लॉन्ग टर्म क्योर ऑफ इट. अभी तो आप इंस्टेंट क्योर देख लेंगे, बट यू हैव टू सीक फॉर लॉन्ग टर्म क्योर. के लिए कॉमन वेज तो अभी मैंने बताई है जो इस पैंडेमिक सिचुएशन में हमें बताई जा रही है कि जो हमने करना है, बट इसके लिए जो है ट्राई समथिंग डिफरेंट. मैंने इसके डिफरेंट क्योर यहाँ पे स्लाइड्स पे मेंशन किए हैं, क्योंकि परमानेंट क्योर जब तक नहीं होगा तब तक हमें टेम्प्रेरी क्योर से कोई फायदा नहीं होगा. तो बिकॉज यू हैव टाइम ड्यू टू दिस पैंडेमिक, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले एक्सप्लोर योर सेल्फ, अपने आप के आप अपने टैलेंट को एक्सप्लोर करें. सेल्फ रिफ्लेक्शन, आपके अंदर बहुत सारी ऐसी क्वालिटीज होंगी जिनको आपको खुद भी नहीं पता, तो अपने आप को एक्सप्लोर करें, क्योंकि आपके पास अभी बहुत ज़्यादा टाइम है घर में रहकर. लाइक मेरा जो था, मुझे पब्लिक स्पीकिंग का शौक था, पर मुझे पता नहीं था, मतलब मुझे डर लगता था कि शायद मैं नहीं बोल पाऊंगी या मुझे मुझसे नहीं बोला जाएगा, इतने लोगों में इतनी ऑडियंस को मैं कैसे बोलूँ. तो मैंने अपने मुझे मेरे स्टूडेंट्स कहते हैं कि लाइक हमें ये वाला काम करना है, मतलब हमारा ये वाला पैशन है, हमने ये करना है वो करना है, लेकिन हम में ये क्वालिटी नहीं है. तो क्वालिटी की तो बात ही नहीं है, आपको अपने बस उस टैलेंट को पॉलिश करना है. हर किसी में हर चीज़ मौजूद होती है, बस ये है कि जो आपका पैशन है आप उसको पॉलिश करें और आप जो है वो अपने आप को प्रमोट करें. उसके अलावा जो है रेज ट्रस्ट डेफिसिट, आप जो है वो अपने रिलेशनशिप्स को स्ट्रॉन्ग करें. आपके अंदर जो ट्रस्ट इश्यूज चल रहे हैं आपके रिलेशनशिप्स में, आपके फैमिली रिलेशनशिप्स में, उनको जो है वो आप उनके साथ डील करें. आप जो है अपने पैशंस के साथ डील करें, अपने रिलेशनशिप्स को देखें, उन पे फोकस करें. फिर उसके अलावा प्रमोट गिव एंड टेक. इसके अंदर जो मैंने गिव एंड टेक की बात की, वो ज़्यादातर हम रिस्पेक्ट के परस्पेक्टिव से बात करते हैं कि गिव रिस्पेक्ट एंड टेक रिस्पेक्ट, इसके अंदर ये है कि प्रमोट गिव, यानी कि गिविंग इन अ सेंस डोनेशंस एंड टेक सेटिस्फेक्शन, राइट? जब आप किसी को किसी की हेल्प करते हैं, आप उसको डोनेट, इस सिचुएशन में भी अगर आप डोनेशंस दे रहे हैं, आप किसी की हेल्प कर रहे हैं, तो उससे क्या है आप खुद सेटिस्फाई हो रहे हैं, राइट? तो
तो आपको एक सेटिस्फेक्शन मिलती है। अगर आप किसी को खुश कर देते हैं, आप किसी की जो है वो किसी की स्माइल की वजह बन जाते हैं, आप किसी की हेल्प कर देते हैं, तो इससे आपको सेटिस्फेक्शन मिलती है, राइट? तो स्टॉप रिलाइंग ऑन अनऑथेंटिक सोर्सेज एंड फॉरवर्ड मैसेजेस। आपके पास बहुत सारे फेसबुक खोलेंगे तो वहाँ पर बता देंगे कि इतनी डेथ हो गई और इस एरिया से इतने केसेस निकल आए, तो ये सारी चीज़ें जो है वो बहुत अनऑथेंटिक है, राइट? तो आप वैसे तो आप न्यूज़ वगैरह से इन सब चीज़ों से दूर रहें, ट्राई टू अवॉइड ऑल सच थिंग्स, बट ट्राई टू स्टॉप रिलाइंग ऑन सच अनऑथेंटिक सोर्सेज एंड फॉरवर्ड मैसेजेस। लाइक आई हैव रिसीव्ड अ मैसेज फ्यू वीक लाइक अ वीक अगो, जिसमें था कि कोई सैटेलाइट आ रही है, और उसके अलावा वो जो लास्ट के मैसेजेस आ रहे थे कि इन इन जगहों पे खतरा है, लाइक अलार्मिंग सिचुएशन है, तो जगहें तो ऑलरेडी सारी बंद हैं, हम लोग कहाँ जाएं? तो ये सारे बड़े पुराने मैसेजेस हैं जो कि अभी तक सर्कुलेट कर रहे हैं। तो वी हैव टू स्टॉप रिलाइंग ऑन सच अनऑथेंटिक मैसेजेस। एंड द नेक्स्ट इज स्पेंड मोर टाइम विद नेचर इंस्टेड ऑफ यूजिंग फोन और लैपटॉप। अगर आप नेचर लवर हैं तो जाके नेचर को देखें, क्योंकि व्हाइल वी वर इन सिचुएशन लाइक हमारे पास टाइम नहीं था, हम लोग की रूटीन बहुत ज़्यादा बिजी थी, वी हैव नो टाइम इवन टू स्टैंड एंड स्टेयर। लाइक वर्ड्सवर्थ ने भी अपनी एक बड़ी खूबसूरत पोएम लिखी है लेजर, उसके अंदर उन्होंने बात की है कि वी हैव नो टाइम टू स्टैंड एंड स्टेयर ब्यूटी। तो जब हमारे पास वक्त नहीं था, हम लोग ना नेचर को ना इवन हम अपने इर्द गिर्द किसी इंसान को, किसी की स्माइल को भी नहीं देख पाते थे, राइट? सो वट वी हैव टू डू इज लाइक नेचर को देखें, उसको प्रेस करें, बाहर जाएं, लोगों को देखें, उनसे मिलें, एनहेंस योर रिलीजियस नॉलेज, आप अपने रिलीजन को एक्सप्लोर करें। हम लोगों को नहीं पता, लाइक इतना पता है कि हम इस रिलीजन से बिलोंग करते हैं, वी आर बिलोंगिंग टू दिस रिलीजन, बट वी डोंट हैव इनफ नॉलेज अबाउट आर रिलीजन, राइट? एडोर पीपल अराउंड यू एंड ओप्ट लाफ थेरेपी। लाफ थेरेपी इज लाइक लाफ आउट लाउडर विदाउट एनी रीजन। आई यूजुअली प्रैक्टिस दिस therapy in my class when I go for a lecture I ask my student in the last 10 minutes of my session that laugh out louder, like hase jitna bhi has sakte hain, jitna zor se has sakte hain hase, to ye bada acha effect karti hai aapki mental health ke upar, bada iske bahut acche asraat hote hain. So opt such therapies and adore people around you. Then ab hame ye pata hai ki right, like how to, मतलब हमें सारे इसके क्यों और वो सब कुछ पता चीज़ें, लेकिन हमें इसको अप्लाई करना नहीं आता कि हम जो है इसको अप्लाई, या आई डोंट नो लाइक हाउ व्हाई वी डोंट अप्लाई, और मे बी वी डोंट नो हाउ टू अप्लाई, देर आर सम रीजंस। सो व्हाट यू हैव टू डू इज लाइक फर्स्ट सेट योर गोल। देर आर पीपल जिनके कोई गोल नहीं है, दे आर टोटली एमलेस, मोस्ट इम्पॉर्टेंट, राइट? सेट योर गोल्स, write down it, like write down all your tasks on a diary and paste it on your wall or anywhere. aap apni life mein aimless na rahe, koi na koi goal rakhe. aapki life mein koi goal nahi hota, apni life mein bilkul aimless phir hote hain. even main apne jo students se bhi pooch rahi hoti hu ki aapki life mein koi goal hai, to wo keh rahe hote hain ki nahi, bas ghar walon ne kaha to hum logon ne degree kar li. to aise nahi hota. sleep better, soyein, avoid caffeine. caffeine jo log kehte hain ki hum log bahut zyada chai ya coffee lete hain, to वो कहीं ना कहीं से आपकी जो मेंटल हेल्थ को है वो इफेक्ट लाजमी कर रही होती है। देन कम्स टू स्टे पॉजिटिव एंड स्टे नेगेटिव। हमें ये कहा जाता है कि स्टे पॉजिटिव, यानी कि आप जो है वो पॉजिटिव रहें, हर चीज़ को पॉजिटिव सोचें, लेकिन पॉजिटिव रहने के साथ साथ हम लोगों को नेगेटिव भी रहना है। पॉजिटिविटी में आ जाता है कि डू नॉट हार्म योर मेंटल हेल्थ, यानी कि अपनी मेंटल हेल्थ को किसी तरह से नुकसान ना पहुँचाएँ, राइट? आपने देखें कि पॉजिटिव सोचें कि आपकी जो एनवायरनमेंट है वो किस तरह हील हो रहा है, ओजोन हील हो रही है, लोग जो है वो स्पिरिचुअली हील हो रहे हैं, आपको जो है वो अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने का मौका मिल रहा है, यू आर गेटिंग टाइम टू स्पेंड मोर विद योर फैमिली, और आपको एक दूसरे को समझने का मौका मिल रहा है। दिस सिचुएशन इज हीलिंग अस एंड आर एनवायरनमेंट, राइट? तो हर चीज़ में पॉजिटिविटी तलाश करें, बट डू नॉट निगलेक्ट the precautionary measures when we come to the stay negative. ke aap jo hai wo precautionary measures ko neglect na kare, aisa na ho ke positive hokar you start going on gatherings or hangouts, ye sab kuch shuru kar de, because this virus is dangerous, so you have to stay home and take all these precautionary measures, but do not harm your mental health, right? to aap apni mental health ko kaise harm nahi karenge jab aap positive rahenge, and it all depends on your perspective ke aap cheezon ko किस तरह देखते हैं, इधर पॉजिटिव और नेगेटिव। सो प्लीज डोंट इग्नोर योर मेंटल हेल्थ।
And then in the end, I would like to ask you all that how during this pandemic what you are doing to keep yourself busy and healthy. आप लोग क्या करते हैं? Just listening, reading and scrolling down, right? आप लोग यही करते हैं क्योंकि Facebook खोलेंगे, Insta खोलेंगे और अच्छा ये benefits हैं, इसको ऐसे ऐसे apply करना है, ये symptoms हैं और उसके बाद आप क्या करते हैं? Scroll it down, यानी कि उसको गुजार देते हैं और उसके बाद आप कुछ और चीज में involve हो जाते हैं. तो ऐसे नहीं करना कि अगर मतलब आपको जो है अगर कोई चीज़ अच्छी है तो उसको अपनी रियल लाइफ पे अप्लाई करें. जैसे कि आपके अपने गोल सेट करें, अपने टारगेट सेट करें, अपने आप को एक्सप्लोर करें. ये सारी चीज़ें जो अभी बताई गई हैं इसको, इन सारी चीज़ों को नोट करें और आप जो है इसको अपने रियल लाइफ में अप्लाई करें, जिसकी वजह से आप जो है वो खुद भी पॉजिटिव रहेंगे और अपनी सराउंडिंग्स को भी पॉजिटिव रखेंगे. सो गोइंग टू माई लास्ट स्लाइड, like okay, slide number 12, kindly go through all slides. Okay, going through all, right? Stay positive and stay negative, I have yet explained. Okay, next slide. Yes, so I have just asked you a question ki aap jo hai wo apni mental health ko किस तरह से जो है वो सिक्योर कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं इस पैंडेमिक में. एंड यस, एट द एंड, थैंक यू सो मच. एंड स्टार्ट ट्रांसफरिंग स्माइल एंड स्टॉप ट्रांसमिटिंग वायरस एंड स्ट्रेस. जैसा कि अभी हमने बात की थी कि हम लोग जो है अपने सेशन के लास्ट में जो है वो स्माइल को प्रमोट करेंगे, तो आप लोगों ने अपनी डेली लाइफ में स्माइल को ऐड कर लेना है. स्टार्ट ट्रांसफरिंग स्माइल एंड स्टॉप ट्रांसमिटिंग वायरस एंड स्ट्रेस. थैंक यू सो मच. Amen. I have a question. Go ahead. Sometimes it happens that when we were stressed or either depressed, then things gone bad. Is it a natural effect or we start thinking from some different perspective? एक्चुअली जब आप स्ट्रेस से सफर कर रहे होते हैं, व्हेन यू आर सफरिंग फ्रॉम स्ट्रेस, तो जो चीज़ आपको स्ट्रेस कॉज कर रही होती है, जो वजह होती है, तो वो चीज़ें जो हैं आपकी स्ट्रेसफुल सिचुएशन को, आपकी मेंटल एबिलिटी को वर्स्ट कर देती है. ठीक है, तो आप जो है वो फिर सारे जितने भी आपके स्ट्रेसफुल इवेंट होते हैं आप उसके बारे में सोचना शुरू कर देते हैं. आपकी फिजिकल हेल्थ को भी इम्पेक्ट करता है. वन थिंग यू टोल्ड दैट पॉजिटिव स्ट्रेस, is it beneficial or harmful? It's not beneficial, but it's not harmful. It's somehow beneficial because you do something productive. It's natural. Okay. when you are actually happy or you are suffering from anything, it's not a suffering. When you are facing stress, तो कुछ चीज़ें उसके अंदर ऐसी होती हैं कि जो आपकी हेल्थ को इम्पेक्ट नहीं कर रही होती, लेकिन ये है कि आपकी हार्ट बीट तेज रहती है, यू फील एक्साइटिंग एंड ऑल दैट. सो ये आपके लिए बेनिफिशियल मे बी ना हो, बट ये आपके लिए हार्मफुल बिल्कुल भी नहीं है. ओके, यू आर इन थिंग्स. ओके, नेक्स्ट. देयर इज अ क्वेश्चन, इन स्ट्रेस सिचुएशन हाउ to overcome anger. Sorry, I didn't get you. And there is a question from a participant. Stress situation, how to overcome anger? How to overcome? Anger. Okay, मैंने इसके अंदर अभी I have just explained the instant cure in which I just read it.
Can you open my slide number 8? I have just mentioned in that the instant cure. Call someone who is very close to your heart. Talk to them. Talk to them. Instead of apna anger express karein, just talk to someone who is very close to your heart. Go out and fresh air. Take deep breath. And keep trying to divert your mind. And stay silent. Do not say a single word. It will definitely help you to control your anger. Okay, our next webinar will be on Sunday, 2020 at the same time. Dr. G.S. Javed from King Consultants Education, Bangalore, India will talk on research methodology. If you want to gain some scholarships from abroad or wanted to write a research paper or research thesis, then this webinar will be for you. It will literally change your mind, and 1 hour you spent here will pay you back. Thank you so much for your attention. We will email e-certificates to you within 1 or 2 working days. If you have any query, feel free to ask. Now we have Muhammad Hamza Ehtisham with us. Kindly share your course. Assalamu alaikum, everyone. Thank you very much for joining the webinar. I think it's very the first time in IEEE hall section and maybe in Pakistan that we are organizing such massive type of activities. So it's a long list of webinars. I hope you will join most of them. The next webinar will literally the best one. I would highly recommend all of you to do join the research methodology webinar. Do join that, and I'm really sorry the thing happened at the beginning. So I hope all of the session went well, and thank you very much for joining. If you have any query, you can ask me directly. My email ID is on the screen. So thank you very much.